अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब। आज हमारे ब्लॉग की शुरुआत सुबह से होती है। आज काफ़ी तेज़ बारिश हो रही थी। हम आज भी स्कूल नहीं गए थे। फिर यहाँ हमने बर्गर बनाया था पिज़्ज़ा स्टाइल में चीज़ी। इसकी रेसिपी अपने अलग ब्लॉग में डाली, आप लोग ज़रूर देखिएगा। उसके बाद यहाँ पापा कुछ पैकेट लेकर आए थे तो हम लोगों ने यहाँ पैकेट खाए, चीज़ खाई। उसके बाद जो है दोपहर का वक्त हो गया था तो हमने दोपहर के खाने में अरबी माश की दाल खाई, अंडे अम्मी ने तला था वो खाया। फिर यहाँ हमारे वहाँ 3 नन्हे से मेहमान आए हुए थे, कितने प्यारे लग रहे थे। उसके बाद हमने यहाँ अमूल कूल पिया। फिर रात के खाने में हमारे वहाँ तंदूरी रोटी थी और कौरमा था। हम सब लोगों ने खाना खाया। आज का व्लॉग यहीं पे ख़त्म करते, मिलते हैं आपसे कल एक नए व्लॉग के साथ। जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।